हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेकर के आए चिकन कीमा मसाले की रेसिपी। जिसे बनाने के लिए एक पैन में ऐड करेंगे ऑयल, साथ में ऐड करेंगे बटर। मेल्ट हो जाने के बाद में ऐड करेंगे कुछ खड़े मसाले जैसे कि जीरा, लौंग, काली मिर्च, चक्री फूल। खड़े मसालों को चटकने के बाद में ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज पकाने के बाद में ऐड करेंगे अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट पकाने के बाद में ऐड करेंगे ग्राइंड किए हुए टमाटर पकाने के बाद में ऐड करेंगे कुछ पिसे हुए मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर, चिकन मसाला, भुना जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मसाले पकाने के बाद में ऐड करेंगे दही पकाने के बाद में ऐड करेंगे कीमा को अच्छे से मिलाने के बाद में ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक मिला कीमा को ढककर पका लेंगे। पकाने के बाद में ऐड करेंगे नींबू का रस, साथ में ऐड करेंगे काफी सारा कटा हुआ धनिया। अच्छे से मिलाने के बाद में एक प्लेट में इसे सर्व कर लेंगे। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आपसे लाइक शेयर कमेंट कीजिए। इंस्टाग्राम फेसबुक पर फॉलो कीजिए, यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए।